सुख भी बहुत है, परेशानियां भी बहुत है। जीवन में लाभ है तो हानि भी बहुत है। और क्या हुआ अगर उसने थोड़ा सा दुख दे दिया, उसकी हम पे मेहरबानियां भी तो बहुत है। हमेशा अपने से ऊपर देखा जाता है, मेरे से बड़े लेवल पे कौन, और वो स्ट्रेस को जन्म देता है, उसी से स्ट्रेस आता है। बड़े बड़े शहरों में देखो, घर नहीं है लोगों के पास, जॉब नहीं है, उसके कंपैरिजन में भगवान ने कितना कुछ दिया है। क्या नहीं क्या नहीं क्या नहीं, बस वही लिस्ट तैयार रहती है। क्या है वो लिस्ट भी एक बार तैयार करोगे तो अपने आप हल्के हो जाएंगे, अपने आप लाइट फील करने लगेंगे कि आई एम लकी। आई एम लकी।